फाइनली हम टायर अब चेंज करेंगे। आप देख सकते हो इसमें लगा है 140 60 70 रेडियल टायर है ना, और इसमें इंस्टॉल करेंगे 140 70 17। तो फाइनली टायर बाहर, और ये अपना मशीन टायर लगाने निकालने के लिए। देखो पूरा हवा निकाल दिया, चिपका रहता है। इससे क्या होगा, आसानी से टायर निकल जाएगा। और क्या है ना, वहाँ पे मशीन में पकड़ बनाएगा ऐसे में, साइड साइड में। ये मशीन भी बिठाया गया। अंदर खरीदना टायर ऊपर चढ़ाना रहता है, और ये पूरा एक राउंड करके पूरा ऊपर खींच देता है। और ये टायर बाहर। तो अब जब भी टायर वगैरह लगवाएं तो ऐसी मशीन का ही उपयोग कराएं, ताकि रिंग में कोई किसी प्रकार का स्क्रैच ना हो। तो ये उतना ज़्यादा तो नहीं ख़राब नहीं हुआ था, पर 3-4 पंचर हो गया था देखो अंदर, इसलिए इसको चेंज कराना पड़ रहा है, जो कि बहुत ज़रूरी है ताकि रास्ते में कोई दिक्कत ना हो। देखो यहाँ पे ये कट लगा है, ये कट के कारण ही है मेन चेंज कराना। क्या चीज़ अभी है लगा रहे हो? शैम्पू पानी है। इससे क्या होता है? सॉफ्ट होती है। अच्छा, लगाने में मतलब आसानी हो जाता है। हाँ, फिसलता है ना टायर से। ठीक। टायर इंस्टॉल कर रहे हैं।
ये देखो बैठ गया, ये आवाज़ आ रही है। इसका अलावा भी मिलाना पड़ेगा ना? मिल गया। ये लाइनिंग में पूरा ये वाला एक जैसे दिखना चाहिए पूरा, एक लाइन में। कलर को लगा देते हैं। साथ ही साथ बाइक का धुलाई भी करवा देते हैं। कैमरे से घुसवा देता है। तो फाइनली हमारी बाइक धुल के भी रेडी हो गई। अब धुलाई के बाद आप देख सकते हो कैसे दिख रहा है। और ये मैं टायर को दिखा देता हूँ अपोलो का। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।